हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन स्मार्ट एजुकेशन एकेडमी। फ्रेंड्स, गवर्नमेंट स्कीम्स की सीरीज़ में आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो गवर्नमेंट स्कीम है उसकी चर्चा करने जा रहे हैं। और देखिए, जो गवर्नमेंट की जो स्कीम मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसका नाम है गोवर्धन। और इस स्कीम का जो जिक्र है वो हमारे वित्त मंत्री ने बजट भाषण में भी किया था। तो ये जो गोवर्धन स्कीम है इसकी फुल फॉर्म है गैल्वेनाइजिंग ऑर्गेनिक बायो एग्रो रिसोर्सेज। तो आप याद रखिए इसकी फुल फॉर्म गैल्वेनाइजिंग ऑर्गेनिक बायो एग्रो रिसोर्सेज। और देखिए, इसके तहत अभी अभी हाल में जो प्रधानमंत्री जी हमारे यहाँ मन की बात के माध्यम से लोगों को संबोधित करते हैं, जनता को संबोधित करते हैं, तो उसके अंतर्गत उन्होंने कहा कि ये जो गोवर्धन स्कीम है ये वेस्ट टू वेल्थ और वेस्ट टू एनर्जी क्रिएट करने में सहायक होगी। यानी कि जो वेस्ट होता है उससे वेल्थ यानी कि कुछ पैसा लोग कमा सकेंगे, और इसके साथ ही जो वेस्ट होता है उससे जो एनर्जी है उसको भी उत्पादन उसका किया जा सकेगा। अभी हम इसे डिटेल में समझेंगे। तो यहाँ पे आपको मैं एक बात बताना चाहूँगा कि प्रीलिम्स में इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं कि वेस्ट टू वेल्थ, वेस्ट टू एनर्जी, ये टर्म किससे संबंधित है। तो ऐसे में आप याद रखिएगा कि ये जो टर्म है ये गोवर्धन योजना से संबंधित है। तो देखिए, इस योजना के तहत ऐसा किया जाएगा कि जो एक तरह से पशुओं का वेस्ट होता है यानी कि जो गोबर वगैरह होता है, तो उन चीज़ों को कंपोस्ट खाद में, बायोगैस में तब्दील कर दिया जाएगा। तो इसके देखिए फ़ायदे ये होंगे कि एक तो गाँव में स्वच्छता होगी, दूसरा जैसा कि हमने देखा कि जो लोग हैं यानी कि ये जो पशु पालक वगैरह लोग हैं तो वो गोबर वगैरह उनका बेच सकेंगे, जिससे कि उनकी जो एक तरह से आमदनी है वो भी बढ़ेगी। और उसके साथ ही गाँव में स्वच्छता भी होगी। तो ये इसके एक तरह से मेन ऑब्जेक्टिव हैं। और इसके साथ ही देखिए, जो इससे कंपोस्ट खाद होती है तो उसके माध्यम से ऑर्गेनिक खेती की जा सकेगी। तो आप जानते हैं कि जो ऑर्गेनिक खेती होती है यानी कि जो एक तरह से जैविक खेती होती है उसको अब भारत में बहुत ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है, क्योंकि उससे जो उपज होती है वो बहुत अच्छी होती है, साथ में वो जो हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। यानी कि जो रासायनिक उर्वरक होते हैं अगर उनका प्रयोग ना किया जाए तो जो फिर एक फसल होती है वो आम आदमी के स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी रहती है। तो ऐसे में इससे जो कंपोस्ट खाद है उसको भी बढ़ावा मिलेगा। तो ये सारे इस स्कीम के ऑब्जेक्टिव हैं। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहूँगा कि ये जो स्कीम है ये आपके मेंस के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मेंस को ध्यान में रखते हुए भी मैंने इसमें कुछ फैक्ट्स डाले हुए हैं। तो अगर मेंस में बाई चांस आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो आप अच्छे से आंसर लिख सकें, इसके लिए आपको इस वीडियो में कुछ फैक्ट्स मिल जाएंगे। तो देखिए, अब ये जो गोवर्धन स्कीम है इसके क्या फ़ायदे होने वाले हैं। तो पहली चीज़ तो है कि जो रूरल होम है वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई हो सकेगी, क्योंकि देखिए ये जो बायो प्लांट होता है यहाँ पे यानी जहाँ पे बायोगैस वगैरह उत्पादन की जाती है तो उसके माध्यम से इलेक्ट्रिसिटी का भी उत्पादन किया जा सकता है, यानी बिजली का भी उत्पादन किया जा सकता है। और फिर ये जो बिजली है वहाँ के लोकल एरिया में एक तरह से डिस्ट्रीब्यूट की जा सकती है आम लोगों को। इसके साथ ही साफ गाँव हो सकेंगे, उसकी बात हमने की ही। और फार्मर्स की जो इनकम है वो भी बढ़ेगी, क्योंकि वो जो अपने एक तरह से जानवरों का वेस्ट है उसको बेच सकेंगे। इसके साथ ही जो फार्म है उसकी उत्पादकता बढ़ जाएगी, यानी कि खेतों की उत्पादकता बढ़ जाएगी। जैसा कि मैंने आपको बताया कंपोस्ट खाद के बारे में कि जो कंपोस्ट खाद होती है उसके इस्तेमाल से उत्पादकता भी बढ़ती है और जो फसल होती है वो स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक नहीं होती है। इसके साथ ही जो बायोगैस जनरेशन है इसकी वजह से एक तरह से जो ये एनर्जी होती है आपकी रसोई गैस वगैरह के लिए, एलपीजी वगैरह, तो उस पे लोगों की डिपेंडेंस कम होगी और जो बायोगैस है उस पे डिपेंडेंस बढ़ेगी। तो ऐसे में लोग एक तरह से अपनी गांव के लिए खुद ही इस तरह की बायोगैस का उत्पादन कर सकेंगे और खुद ही इस्तेमाल कर सकेंगे। आगे मैं आपको बताऊंगा कि कुछ गाँव में ऐसे प्रोजेक्ट चले भी हैं जिनसे बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है। और इसके साथ ही देखिए, जो स्लरी ऑफ बायोगैस होती है वो कहीं वो खाद के रूप में प्रयोग हो सकती है, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया है। और इसके साथ ही देखिए, एक जो बहुत बड़ा फायदा होगा वो होगा कि नई जॉब्स क्रिएट होंगी। तो देखिए, जो वेस्ट कलेक्शन होगा उसका ट्रांसपोर्टेशन होगा और फिर उसको जो एक तरह से सेल किया जाएगा बायोगैस बनने के बाद, यानी कि जो बायोगैस है उसको बेचा जाएगा। तो इन सारी चीज़ों के लिए लोगों की ज़रूरत होगी, तो एक तरह से नई जॉब क्रिएट होंगी। तो देखिए, आईएलओ की एक स्टडी है 2014 की। तो आईएलओ की वो स्टडी बताती है कि अगर गोबर का सही तरीके से यूज़ हो यानी प्रोडक्टिव यूज़ किया जाए तो लगभग लगभग इससे 1.5 मिलियन जॉब क्रिएट हो सकते हैं। और आप जानते हैं कि भारत को जो है नए जॉब्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आईएलओ की स्टडी कहती है कि 1.5 मिलियन जॉब को क्रिएट किया जा सकता है अगर जो डंग है यानी कि जो गोबर है उसका एकदम प्रोडक्टिव यूज़ किया जा सके। तो इसके साथ ही देखिए, आईएलओ की स्टडी कहती है कि अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति है और वो उसके पास पशु हैं और उसके पास गोबर होता है, तो उस गोबर को वो एक तरह से बायोगैस प्लांट के इनपुट के रूप में तैयार कर लेता है। तो ये जो इस तरह से इनपुट के रूप में गोबर को तैयार किया है तो ये जो होगा इसकी कीमत 10 गुना बढ़ जाएगी। यानी कि 1 मेगावाट क्षमता वाले अगर बायोगैस प्लांट में आप जाते हैं और अपना ये जो इंड प्रोडक्ट है इसको बेचेंगे तो इसकी कीमत आपको 10 गुनी ज़्यादा मिलेगी, जितनी कि आपको एक तरह से फ्रेश गोबर की मिली होती। तो ये भी इसके अंतर्गत कहा गया बताया गया है आईएलओ की स्टडी के अंतर्गत। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो भारत में फार्मर्स हैं उनको जागरूक किया जाए, जिससे कि वो इस काम में ज़्यादा से ज़्यादा आगे बढ़ें। और उनकी जो इनकम है वो भी हमने डबल करने का लक्ष्य लिया है, तो इससे जो है फार्मर्स की इनकम को भी डबल करने में सहायता मिलेगी। और इसके साथ ही देखिए, जो एक तरह से गाँव में अस्वच्छता का माहौल रहता है उससे भी निजात मिल सकेगी। तो देखिए,
इसके साथ ही आपको बता दूं कि जो भारत है, हमारा भारत देश में 300 मिलियन जानवर हैं और उससे 3 मिलियन टन जो गोबर है उसका हर रोज एक तरह से उत्पादन होता है। तो देखिए ये इतना ज़्यादा मात्रा है कि अगर हम इसको बायोगैस के रूप में यूज़ करें तो हमारे यहाँ बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस होगी, बहुत सारी कंपोस्ट खाद मिलेगी। और कुछ यूरोपीय देश हैं, चाइना है, वो ऐसा कर भी रहे हैं। तो ऐसे में अब भारत को भी इस क्षेत्र में आगे आने की ज़रूरत है। तो अब बात करते हैं, देखिए इस स्कीम के सामने, यानी ये जो गोवर्धन स्कीम है इसके सामने क्या चैलेंजेस हैं। तो देखिए सबसे बड़ा एक जो चैलेंज है कि मान लीजिए एक गांव के पास में एक बायोगैस प्लांट लग जाता है। तो अब इसमें जो इनपुट है, यानी कि इसको जो गोबर चाहिए और जो वेस्ट चाहिए जिसकी मदद से ये गैस का उत्पादन करेगा, तो वो इसे लगातार मिलते रहना चाहिए। यानी कि गाँव से ऐसी कोई व्यवस्था बने जिससे गाँव से हर दिन ये जो एक तरह से वेस्ट है, जो जानवरों का वेस्ट है, ये इकट्ठा किया जा सके और इस बायोगैस प्लांट तक पहुंचाया जा सके। तो ये एक चैलेंज के रूप में है। तो इसके विषय में देखिए हमारे प्रधानमंत्री जी ने अपने मन की बात कार्यक्रम में कहा कि एक ऐसा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा जिसके माध्यम से एक व्यवस्था बनाई जाएगी कि जो गोबर है उसको हर जगह से कलेक्ट करके और एक फिर जो सेंटर है वहां तक पहुंचाया जा सके। और इसके माध्यम से जो एक तरह से कृषक हैं उनको भी जो उन एक तरह से वो जो ये वेस्ट बेच रहे हैं उसका सही प्राइस मिल सकेगा। और उन्होंने ये भी कहा कि देखिए जो वुमेन हैं, यानी कि जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाली महिलाएं हैं, उनको आगे आना चाहिए, उन्हें सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाने चाहिए, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बनाना चाहिए। और इन सब के माध्यम से एक तरह से देखिए एक सेल्फ हेल्प ग्रुप बना लिया, यानी कि कुछ महिलाओं ने मिलकर और फिर उन्होंने जितना भी गोबर होता है उनके घर में आसपास में उन्हें उस सबको इकट्ठा करके एक स्थान पे लाए और फिर उस एक स्थान से इसको जो है प्लांट तक पहुंचा दिया जाए। तो देखिए सेल्फ हेल्प ग्रुप और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ ये बहुत आराम से कर सकती हैं। जैसे कि कोऑपरेटिव सोसाइटी के बारे में आपने दूध के विषय में देखा है कि अमूल ने ऐसे ही किया था। तो इस तरह से एक कोऑपरेटिव सोसाइटी भी बनाई जा सकती है इस चीज़ को लेके, यानी गोबर गैस को लेके। तो ऐसा हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा। और देखिए ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है, सेल्फ हेल्प ग्रुप है, हमारे सिलेबस में है और मेंस में हर साल एक क्वेश्चन आता है इन चीज़ों से, यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप, कोऑपरेटिव सोसाइटी। तो अगर इनसे कोई क्वेश्चन आता है कि सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है वुमेन एम्पावरमेंट में किस तरह से हेल्पफुल हो सकते हैं, या ग्रामीण ग्रामीण जो जीवन है उसको सुधारने में, ग्रामीणों की आय बढ़ाने में किस तरह से हेल्पफुल हो सकते हैं, तो आप एक यहाँ पे एक ये भी एग्जांपल दे सकते हैं कि जो गोवर्धन स्कीम है उसके तहत भी ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ वर्क कर सकती हैं और फिर महिला जो उत्थान है, ग्रामीणों की आय बढ़ाना, इन सब में ये हेल्पफुल हो सकती हैं। तो इस तरह से एक तरह से आप इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच लेके एक ही टॉपिक को कई जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके साथ ही देखिए मैं आपको कुछ एग्जांपल बताना चाहूँगा जहाँ पे ऐसा हो रहा है, जिससे कि अगर आप अपनी बात को रख रहे हैं, इस बात को रख रहे हैं कि कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाई जा सकती है या सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाए जा सकते हैं, तो आप उसके कुछ एग्जांपल भी दे। तो देखिए लामराग कांगड़ी मल्टीपर्पज़ कोऑपरेटिव सर्विस सोसाइटी पंजाब में है, ये होशियारपुर पंजाब। और इसी के साथ ग्राम विकास ट्रस्ट द्वारा स्थापित किया गया गोबर बैंक इनिशिएटिव जो कि गुजरात में है, सूरत में। तो इन दोनों ने देखिए यही काम किया, यानी कुछ लोगों ने मिलकर कोऑपरेटिव की रचना की और फिर इन्होंने ये किया कि जो गोबर होता है उनके यहाँ पे जो गोबर का उत्पादन होता है उसको एक जगह इकट्ठा किया और फिर इसे प्लांट तक पहुँचाया। और बदले में जो प्लांट है वो उनको कुछ कुकिंग गैस देता है उनके इस्तेमाल के लिए, यानी कि आप एक तरह से गोबर की सप्लाई करते हैं प्लांट को और बदले में आपको जो कुकिंग गैस है आपको मिल जाती है। तो इस तरह से ये दो एग्जांपल हैं। तो देखिए जो हमारे यहाँ की पंचायत हैं और जो विलेज कम्युनिटी हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं इस स्कीम में। क्योंकि देखिए जो एनिमल वेस्ट होता है या जो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है, यानी कि किचन में जो सामान खराब हो जाता है या एग्रीकल्चर का जो बचा हुआ प्रोडक्ट होता है, तो इन सारी चीज़ों को पानी में जो वाटर बॉडीज़ हैं, यानी तालाब वगैरह हैं, नदियाँ हैं, उनमें ना प्रवाहित किया जाए। इसके साथ ही इनको डंप ना किया जाए, यानी ज़मीन के नीचे ना इनको गाड़ा जाए। तो इन सारी चीज़ों को रोकने के लिए पंचायत विलेज कम्युनिटी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती हैं। इसी के साथ देखिए एक सुझाव ये दिया जा रहा है कि जो इस सैनिटेशन के काम में लगे हुए पहले से लगे हुए लोग हैं, यानी कि ये जो गोबर को उठाते हैं या इस तरह के काम में लगे हुए हैं, तो उनको ट्रेनिंग दी जाए, लाइसेंस दिया जाए, जिससे कि वो जो गोवर्धन स्कीम है इसके तहत अपनी आय में भी वृद्धि कर सकें और उसके साथ ही अच्छे से काम भी कर सकें। और फिर यहाँ पे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, यानी कि जो उद्यमी हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा जगह है, क्योंकि वो इस क्षेत्र में बहुत ज़्यादा काम कर सकते हैं इस तरह के प्लांट्स को लगाने में और ये बायोगैस का उत्पादन करने में। इसके साथ ही देखिए मैं आपको दो मिशन के बारे में बता देना चाहूँगा जो इसी से संबंधित है। हालांकि वो गोवर्धन का भाग नहीं है, लेकिन आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने आंसर में ये बताने के लिए कि सरकार ने क्या क्या कदम उठाए हैं। तो नेशनल लाइव स्टॉक मिशन, देखिए इसके अंतर्गत जो जानवर हैं उनको चारे की उपलब्धता सुनिश्चित करना इसका एक तरह से मिशन है, जिससे कि जो जानवर हैं उनको पोषक आहार मिल सके।
तो देखिए कहीं न कहीं ये भी जो है एक तरह से जो जानवरों की आबादी है उसको सपोर्ट करने वाला मिशन है, तो आप लिख सकते हैं कि जानवरों को सपोर्ट करने के लिए यानी कि क्या मिशन हमारे यहाँ लिया गया है। इसी के साथ देखिए गोकुल मिशन, इसका भी जो मेन उद्देश्य है वो कहीं न कहीं ये है कि जो हमारे यहाँ की मतलब हमारे यहाँ की देशी नस्लें हैं गायों की इत्यादि की, जानवरों की जो देशी नस्लें हैं उनको प्रोटेक्ट करना, तो ये है गोकुल मिशन। तो ये दोनों मिशन भी कहीं न कहीं गोवर्धन स्कीम से जुड़े हुए हैं, तो मैंने आपको इनके विषय में भी बता दिया। तो आई होप आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। अब ये स्कीम स्कीम के जो भी फीचर हैं आपको समझ में आ गए होंगे, तो अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच।